दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वर्तमान समय में प्रयोग हो रही वेंटिलेटर मशीन क्या होती है, यह क्या काम करती है तथा इसकी कीमत क्या होती है। दोस्तों, वेंटिलेटर एक ऐसी मानव निर्मित मशीन है जो रोगी को कृत्रिम रूप से सांस लेने में मदद करती है। इसके द्वारा सांस लेने के लिए मुंह, नाक या गले में छोटा सा कट लगाया जाता है तथा ट्यूब सांस नली में डाली जाती है। इसका प्रयोग तब किया जाता है जब व्यक्ति स्वयं से सांस लेने में सक्षम नहीं होता है। इसे मैकेनिकल वेंटिलेशन भी कहा जाता है। इनका उपयोग मुख्य रूप से अस्पतालों में किया जाता है। इनका मुख्य रूप से कार्य फेफड़ों में ऑक्सीजन को भेजना तथा शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना होता है। यह उन लोगों के लिए सांस लेना संभव बनाता है जिन्होंने सांस लेने की क्षमता खो दी हो। एक वेंटिलेटर का प्रयोग कुछ खास समयों के लिए किया जाता है, जैसे कि सर्जरी के दौरान जब हमें जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है। एनेस्थीसिया को प्रेरित करने के लिए जो दवाइयाँ हमें दी जाती हैं, वह दवाइयाँ सामान्य सांस को बाधित कर सकती हैं। उस समय वेंटिलेटर यह सुनिश्चित करता है कि हम सर्जरी के दौरान लगातार सांस ले सकते हैं। वेंटिलेटर का प्रयोग मुख्य रूप से फेफड़ों में कोई बड़ी बीमारी होने पर या श्वास संबंधी अन्य बीमारी होने पर किया जाता है। अर्थात वेंटिलेटर का प्रयोग ऐसी बीमारियों के लिए किया जाता है जो सांस लेने में बाधा उत्पन्न करती हैं। कुछ लोगों को वेंटिलेटर का उपयोग लंबे समय तक या पूरे जीवन काल तक करने की आवश्यकता पड़ जाती है। ऐसी अवस्था में अस्पतालों के बाहर लंबे समय तक देखभाल की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है, या ऐसी अवस्था में इसका प्रयोग घरों में भी किया जा सकता है। अर्थात वेंटिलेटर किसी भी प्रकार की बीमारी का इलाज करने के लिए नहीं किया जाता है, बल्कि इसका प्रयोग कृत्रिम रूप से सांस लेने के लिए किया जाता है। अस्पतालों के प्रकार के आधार पर जब एक मरीज को वेंटिलेटर पर रखा जाता है तो उसकी एक दिन की कीमत 4,000 से 10,000 के बीच हो सकती है तथा ऐसी वेंटिलेटर मशीनें जो भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा बनाई गई हैं, उनकी कीमत 4,75,000 रुपये होती है। जबकि मध्यम स्तर की मशीनों की कीमत जो विदेशों से मंगाई जाती हैं, उनकी कीमत 7 लाख रुपए होती है तथा उच्च स्तर की आयातित मशीनों की कीमत 12 लाख रुपए होती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और इस ऐसे ही इंटरेस्टिंग चीज़ों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए।